friends, subscribe to my channel DevTech Banda and hit the bell icon. You never miss any update. दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हर एक नई ভিডিও की নোটিফিকেশন आप सबको मिलते रहे। বন্ধুগণ আমার চ্যানেলটাকে সাবস্ক্রাইব করুন আর বেল আইকনটাকে প্রেস করুন ताकि নতুন ভিডিওর নোটিফিকেশন আপনারা মিস না করেন। থ্যাংক ইউ, ধন্যবাদ। हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल DevTech बंदा। दोस्तों आप सब कैसे हैं? आप सब अच्छे होंगे तो अच्छा है। दोस्तों मैं हूँ देवजीत बुनिक, मैं हूँ त्रिपुरा से बिलोंग करता हूँ। मैं इंडिया, नॉर्थ इंडिया का त्रिपुरा से मैं बिलोंग करता हूँ। फ्रेंड्स, आज मैं एक रिएक्शन वीडियो लेके आया हूँ जिसका टॉपिक है टाइप्स ऑफ बर्ब्स। वो भी जॉर्ड इंडियन चैनल से है। जॉर्ड इंडियन चैनल को भी आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हैं। उनका चैनल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पर दे दिया है। तो फ्रेंड्स, रिएक्शन अच्छा लगे तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हर एक नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप सबको मिलते रहे। तो फ्रेंड्स चलिए शुरू करते हैं। लेट्स स्टार्ट। गेसिंग गेम। Throw grenade, you throw grenade. PUBG. ये बिरयानी होगा? Yeah, bro. How did you know? By smell. Chicken kebab. Okay. Keep guessing. Drums of heaven. Chicken Manchurian. Open butter masala dosa. Malai tikka. Fried chicken momos. Wow. एक साथ कितने खाए हैं बेटा? Sankey's burger. Butter chicken. Som. बाप रे बाप। Okay, guess what I had? Veg biryani. You had veg biryani. Who has veg biryani? You go play with Dinesh. I'm not playing with you. Veg biryani. First time listen veg biryani. Shuck. Yeah. That's my boy. Well, that's it. I know, usually it's a lot more. Oh my god. The very big. That's more like it. The trap. Going up. Oh my god. It's such a disgusting moment. Oh. Oh. This is called barbs. मैंने पहले जाना इसे बल्ब्स कहते हैं। Please push the alarm. किसी को भी वोमिट आ सकता है इस पर, मिस मत। कितने तरह के बर्ब होते हैं। What did happen there? Hitman. Oh, the boss. Target on site. Enemies ahead. They don't call me the best in the business for nothing. I'm taking the shot. Wonderful. Yes. टारगेट कहाँ पर लगेगा? लग गया। शॉट डेड। अल्लाह के नाम पे दे दे बाबा। चला गया। तो लास्ट बार बेंडा। become a superhero.
On target. The mysterious. Oh. आओ आओ रात के समय में आओ आओ वो बच्चर भी तक नहीं छोड़ते। ಬಾವಾ आओ ಬೇರೆ ಕೆಲಸ ಅಲ್ವಾ ನಿಮ್ಗೆ? ಹೋಗ್ ಮಲ್ಕೋ. ಡೈರಿ. Look, I'm not just looking for any talent. I'm looking for the next big thing, you know what I mean? Let me call you back. he got the tone, the DJ remix tone. Should I continue? Just keep going. What an invention. Hey, yo, Skrill. Great. Yeah, I think we just found the next big thing. Yeah, the We're gonna bug call kick. it dubstep. How long more? इसके लिए तो कम से कम 10,000 किलो खाना तो खाना ही पड़ेगा। Thank you so much, ladies and gentlemen. You guys have been wonderful. That being said, if you like the video, share, subscribe, hit that bell icon so that you can get notified immediately. Like I do creativelabs.com for more good stuff. Bye bye. Thank you. मोबाइल का लॉक स्क्रीन भी रख ले, ये साउंड अच्छा होगा। What a funny one, wow. अभी भी बज रहा है। बहुत ही बेहतरीन एक्ट था, ये कॉमेडी एक्ट था। तो सबसे पहले तो इसको हिचकी या क्या कहते हैं इसको, हमारे तो बंगाली में इसे कहते हैं डेग, तो इसको इंग्लिश में बार्ब कहते हैं। ये मैंने पहली बार जान पाया हूँ। और एक बात, यहाँ पर वीडियो में मुझे बहुत सारे फनी ऐड दिखाई दिया है। और जॉर्ड इंडियन का ये मेरा पहला वीडियो है, मैंने फर्स्ट टाइम, रिएक्शन से पहले भी मेरा ये फर्स्ट टाइम है। ये मैं उसकी चैनल की कोई भी वीडियो में शो कर रहा हूँ, मैं खुद देख रहा हूँ। तो बहुत ही अच्छा वीडियो बनाते हैं वो लोग, इंग्लिश में ही बनाते हैं। तो हिंदी थोड़ा कम ही बोलते हैं ये लोग, इसलिए पढ़ा है जॉर्ड इंडियन। जॉर्ड है इंग्लिश और इंडियन है हमारा हिंदुस्तानी, तो मिक्स करके वो लोग बनाते हैं। बहुत ही बेहतरीन वीडियो वो लोग बनाते हैं और बहुत ही अच्छा लगा। और लास्ट में एक काम तो कर पाए उन लोगों ने, बर्फ से डीजे रिमिक्स बनाने पड़ा। और एक बात बताना चाहता हूँ, डीजे रिमिक्स बर्फ बनाने के लिए तो करीब 100 टन खाना तो पेट के अंदर घुसाना पड़ेगा, फिर जाकर होगा कुछ ये डीजे रिमिक्स वाला गाना। तो बहुत ही अच्छा लगा मुझे। आप सबकी मैं 5 कमेंट पढ़ूंगा, आप सबने क्या लिखा है इस पर मैं देखता हूँ। तो पहला कमेंट तो जॉर्ड इंडियन साहब का है, उन्होंने पिन करके लिखा है, तो उनका पढ़ लेता हूँ। जॉर्ड इंडियन स्क्वाड, व्हाट्सअप, hope you liked the video. This was a fan requested idea and was fun working on it. Make sure you spread the word. Enjoy.
ज्यादातर लोगों को ही अच्छा लगा। इस पर 2018 का वीडियो था शायद, ये बहुत ही 1 साल पुराना वीडियो था और इस पर 3.6 मिलियन व्यूज भी आ चुका है, तो बहुत को तो पसंद आ ही चुका है और 2019 में भी सब लोग देख रहे हैं मेरे जैसा। तो फिर प्रणीता काकू मानू ने लिखा है, आई नीड टू नो हु दिनेश इज बिफोर आई डाई। इस बंदे का नाम शायद दिनेश होगा। तो और एक कमेंट जिहसमीन शिरास, उन्होंने लिखा है द मोस्ट मिस्टीरियस कैरेक्टर्स इन द जॉर्डिनियन फ्रेंचाइज दिनेश और शारोन। तो ये दोनों बंदे का नाम दिनेश और शारोन, ये भी मैंने पहले जान पाया हूँ। तो गाइस ये था कुछ कमेंट्स आप सबके। तो अगर मेरा रिएक्शन आप सबको पसंद आए तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए वीडियो को और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। तो मिलते हैं दूसरे एक नए वीडियो के साथ कल। तब तक के लिए अच्छे रहिए, खुश रहिए, खुशहाल रहिए, स्वस्थ रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद। Nå heier nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg